हेलो एवरीवन, वेलकम मैं कार फारूकी। तो कैसे हो आप? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। तो अच्छे ही रहो, लेकिन मैं अभी थोड़ी देर बाद ठीक नहीं होने वाली हूँ, क्योंकि जो अभी मैं चैलेंज लेके आई हूँ, जैसे कि आपने थंबनेल समझ चुकी होंगी, ये बहुत ही ज़्यादा वियर्ड था। मैं पहले भी कर चुकी हूँ, तो ये बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आया था। मैं बोली भी थी कि मैं अब नहीं करूँगी ये वाला, लेकिन इतना ज़्यादा आ रहा था ना, तो मैं सोची फिर से कर ही दूँ। और ठीक है, आप लोगों का तो मैं देखो, मैं आप लोग का वही कमेंट सुनती हूँ जो मैं कर पाती हूँ, और जो मैं नहीं कर पाती वो कमेंट्स में मैं पहले ही बोल देती हूँ ना, या फिर उसका रिप्लाई नहीं देती हूँ, तो आप लोग जानती ही हो। और तो ये फिर से एक लाई हूँ। ये बहुत दिन, एक मंथ से मेरे पास ये मैसेज आया, तो मतलब एक मंथ पुराना है ये। और बीच में भी इधर भी आया, तो मैं सोची चलो कर ही दूँ। तो वैसे भी ठंड है, सर्दी का मौसम है, तो इंजॉय करना। पता नहीं किन किन को क्या क्या चाहिए, तो चलो कोई नहीं। तो ये चैलेंज था कि आप अपने नोज, मतलब आपको जबरदस्ती का सर्दी बुलाना है, जो कि मैं पहले भी की हूँ। तो वो भी क्या, ईयरबड्स होता है ना, ईयरबड्स, उससे मुझे नाक के अंदर डालना है और अपने नोज के अंदर डालना है। और देन उसके बाद थोड़ा सा खुजलाना है, और उसके बाद छींक जबरदस्ती का बुलाना। पता नहीं आता है नहीं। वैसे तो मैं चाहती हूँ कि मुझे सर्दी ना आए, क्योंकि मुझे बहुत ही इरिटेशन होती है सर्दी से, और मेरी तबीयत भी खराब हो जाती है। तो लेकिन मुझे अभी करना पड़ेगा। तो स्टार्ट करती हूँ। यहाँ पे मेरे पास ये है, वुडन स्टिक है, ठीक है। वुडन स्टिक बोलती हूँ, ये ईयरबड्स है, और जो कि मैं करूँगी इससे। तो पता नहीं, मुझे बहुत ही प्यार लगता है। तो स्टार्ट करती हूँ मैं। तो ये वुडन स्टिक है, मैं पहले भी की हूँ, लेकिन फिर से आया था तो सोची मैं करती हूँ। बिस्मिल्लाह कर देती हूँ भाई, नहीं तो हो गया मेरा। नहीं आया। यार मेरे आँख से पानी आ गया, लेकिन यार मेरे नाक भी बहुत ज़्यादा लाल हो चुके हैं। ये कब आएगा ठीक, मुझे पता ही नहीं है। यार ठीक तो आ नहीं रही, लेकिन मुझे वो सर्दी जरूर हो गई है। आजा। यार नहीं आई, फिर से मैं करती हूँ। यार मेरे ना, अब देखो, आँख से पानी गिर रही है और नाक भी लाल हो चुका है पूरा।
तो मैं ये दूसरा वुडन लेती हूँ क्योंकि ये नहीं इससे नहीं हो रहा तो दूसरा मैं ले, ठीक है। क्या क्या चैलेंज देते हैं। यार मेरा आप नाक देख सकते हो। आँख से पानी भी आ गया। चलो एक और हुआ। यार मेरे नाक ना बहुत ज़्यादा लाल हो चुके हैं और मुझे अभी तक मात्र एक दफ़ा के अलावा नहीं आया है। यार तो मुझसे अब होगा भी नहीं, अब मुझे छींक तो आ नहीं रही लेकिन मुझे सर्दी बहुत हो गई है, बहुत जोर की, जो कि आप मेरे नाक की हाल देख सकते हो क्या हो गया है। तो मैं बहुत आई होप कि आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। तो मैं चलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तो अपने ख्याल रखो। बाय बाय।